सुंदरपुर नाम का एक प्यारा सा गांव था, जहां चारों तरफ हरियाली और शांति थी। इसी गांव में 8 साल का राजू अपने माता पिता के साथ रहता था। राजू स्वभाव से थोड़ा शर्मीला था, इसलिए उसके ज्यादा दोस्त नहीं थे। एक दिन उसके पिताजी घर में एक नन्हा सा बछड़ा, बेबी काव, ले आए। वह बछड़ा एकदम सफेद रंग का था, जैसे रुई का गोला हो, और उसकी बड्डी बड्डी काली आंखें बहुत मासूम थीं। राजू ने उसे देखते ही पसंद कर लिया और प्यार से उसका नाम भोला रखा। भोला के आते ही राजू की दुनिया बदल गई। स्कूल से आते ही राजू अपना बस्ता एक तरफ फेंकता और सीधा भोला के पास दौड़ ढच जाता। वह अपनी रोटियों में से आधी रोटी बचा कर लाता और अपने हाथों से भोला को खिलाता। भोला भी राजू की आहट पहचानता था। जैसे ही राजू पास आता, वह रंभाकर उसका स्वागत करता और उसका हाथ चाटने लगता। धीरे धीरे दोनों के बीच एक ऐसा रिश्ता बन गया जो शब्दों का मोहताज नहीं था। वक्त बीतता गया और उनकी दोस्ती गहरी होती गई। राजू अक्सर भोला को अपने स्कूल की बातें, अपने टीचर की डांट और दोस्तों के किस्से सुनाता। भोला बड्डे ध्यान से सुनता और बीच बीच में अपनी पूंछ हिलाकर या सिर हिलाकर जैसे हामी भरता। गांव के लोग अक्सर उन्हें साथ देखकर मुस्कुराते और कहते, इन दोनों की दोस्ती तो देखो, जैसे एक ही जान हो। एक दोपहर राजू बहुत उदास था। स्कूल में उसकी गणित की परीक्षा खराब हुई थी और उसे डर था कि पिताजी उसे डांटेंगे। वह घर के पीछे वाले बगीचे में एक पुराने पेडीडीएच के नीचे जाकर चुपचाप बैठकर रोने लगा। उसे लगा कि वह दुनिया में सबसे अकेला है। तभी उसे अपने कंधे पर एक गर्म स्पर्श महसूस हुआ। राजू ने सिर उठाकर देखा तो भोला उसके पास खड़ी ढहा था। शायद भोला को राजू की उदासी का एहसास हो गया था और वह अपनी रस्सी तुद्धवाकर बाधे से निकलकर सीधा राजू के पास आ गया था। भोला ने धीरे से अपना सिर राजू की गोद में रख दिया और उसे प्यार से देखने लगा, जैसे कह रहा हो, उदास मत हो दोस्त, मैं हूं न तुम्हारे साथ। भोला की उस मासूमियत और बिना शर्त वाले प्यार ने राजू का दिल पिघला दिया। उसने भोला को कसकर गले लगा लिया और उसका सारा डर और गम दूर हो गया। उस पल राजू को समझ आ गया कि सच्चा दोस्त वही है जो आपकी खुशी में शामिल हो या न हो, लेकिन आपके दुख में हमेशा आपके साथ खड़ी ढिढाला रहे। उस दिन के बाद राजू ने अपनी पढ़ाई में मन लगाया, लेकिन भोला के साथ खेलना कभी नहीं छोड़ा। शाम के ढलते सूरज में एक लडचके और एक बचधे की दौध-धती हुई परछाइयां यह गवाही देती थीं कि दोस्ती किसी इंसान या जानवर का भेद नहीं करती। वह तो बस दो दिलों का मेल होती है।